स्नो आप देखो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है, यहाँ पे माहौल इंटेंस हो गया और रास्ते में आ चुकी है ब्लैक आइस। भाई ना थड़ाओं के टॉप पे हैं इस टाइम हम, गाड़ी की है पार्क, यहाँ कुछ है स्नो स्टॉर्म जैसा आ रहा है। चीज़ें और खाता हूँ। आ जाओ और आगे देखो, मॉर्निंग सबको। जैसे कि आप देख पा रहे हो मौसम, एक मिनट शीशे बंद करने दो। राम राम सबको और सुप्रभात। आज जैसे कि आप देख पा रहे हो कि बाहर है मौसम ख़राब, और अभी जब मौसम ख़राब होता है ना, अपना मन करता है कि घर से बाहर निकले इन द सेंस, मतलब कि जब नेचर ऐसे गुस्सा होती है ना थोड़ी सी, अभी वो बोलते हैं ना गुस्से में और भी खूबसूरत लगती है, वही हिसाब किताब नेचर का। तो अभी फ़िलहाल बारिश पड़ रही है और अभी हम चले हैं सफ़ेद चादर की तलाश में, स्नोफॉल की तलाश में, होप कि मिले। तो अभी बोलेरो आज हमको साथ नहीं आ रही, हमारे बोलेरो वाले भाई आ रहे हैं हमारे साथ। बोलेरो इसलिए नहीं आ रही क्योंकि एक तो उसके आगे मैंने बताया कि प्रॉब्लम आ रही है कि टायर बज रहे हैं फेंडर के साथ, और दूसरी स्नो चेन अभी तक आई नहीं है उसकी। तो फिर कभी बोलेरो के साथ। फ़िलहाल आज हम एक ही गाड़ी में जा रहे हैं, 2 बंदे एक गाड़ी, जो कि अपनी थार। तो चलो भाई आ रहे हैं आगे से वैगनार में, तो अभी हम जा रहे हैं उनको मीट अप लोकेशन की तरफ। तो चलो चलते हैं आगे। भाई आप देख सकते हो सुबह हाईवे कितना ब्यूटीफुल लगता है। अभी तो मैं भाई का वेट कर रहा हूँ यहाँ पे, ऐसी कुछ लोकेशन है। और ये देख रहे हो अब हाईवे का काम लगा, अब सब कुछ उगाड़ दिया हुआ है। तो यहाँ गाड़ी पार करवाते हैं भाई की और निकलते हैं यहाँ से आगे। तो फिलहाल आने दो भाई को। भाई आ चुके हैं, देखो वैगनार दिख रही है आपको, ये वैगनार लेके आ चुके हैं भाई। पार्किंग की मसला हो रहा है उनको मेरे ख्याल से, अभी देखो कर पाते नहीं कर पाते हैं, लगा ही देंगे जिस हिसाब से। ओहो बैक करके लगा रहे हैं, वेरी गुड। चलो जी गाड़ी पे हो गया पार्क, अब आ जाएंगे भाई अपनी गाड़ी में। भाई आ चुकी गाड़ी में, चलते हैं। सुबह के बजे हैं 7:28। तलाश है बर्फ़ की, देखो मिलती है नहीं मिलती है। कहाँ मिलेगी? मिलेगी बर्फ़, मिलेगी आपको पत्नीटॉप में। पत्नीटॉप में चलते हैं, देखते हैं। बारिश का माहौल तो दिखाया है पूरे दिन का, थोड़ा भी जाएंगे दिखाएंगे आप। तो भाई हम जा रहे हैं मानसर वाले रूट से पत्नीटॉप। एक रास्ता सीधा भी जाता है जम्मू वाली साइड से, पर हम लंबा पड़ेगा, खड्डे हैं इस रोड में, पर अपने पास अपने को टेंशन। चलो इस रोड पे भाई देखो जिगजैग वो ऊपर तक ट्रक लगे होंगे। अभी हम भी ऐसे जिगजैग करते ऊपर पहुंचेंगे। बारिश का मौसम है ना, तो लैंडस्लाइड का भी थोड़ा चांसेस है। भाई घर से थोड़ी दूर है, गाड़ी की हालत हो गई है ख़राब बिल्कुल। और एक चीज़ देखिए रास्ते में, दिखाता हूँ आपको को। ये देख रहे हो आप कितनी बड़ी बड़ी वल्चर हैं। मेरे को तो अपनी साइज़ की लग रही है ये, सारी उड़ गई डर के। वो सारी हवा में, सच्ची में बहुत बड़ी हैं यार ये। आधी ईगल हैं, आधी वल्चर्स हैं। टेक ऑफ कर रही हैं हवा में। चलो चलते हैं, यहाँ पे कौवे बैठे हैं, कौवे डर रहे हैं हमसे। भाई ये है मानसर लेक, यहाँ से देखिए आपको मानसर।
भाई रास्ते में पहुँचे इस टाइम बारिश अच्छी खासी पड़ रही है, वो की स्नो भी पड़ रही है वहाँ पे। तो बस यही चल रहे हैं। अभी उधमपुर हमसे कोई लगभग 10-15 किलोमीटर बचा हुआ है और रास्ते का नज़ारा कुछ ऐसे है। बहुत ही तगड़े नज़ारे हैं, पूरी ऐसे मानसून वाली फील आ रही है आज तो। कलाड़ी खानी इस रोड पर, कलाड़ी नहीं खानी अभी। अगर आप आ रहे हो तो कलाड़ी खा सकते हैं, यहाँ की फेमस है, यहाँ का मोज़रेला चीज़ है। तो भाई उधमपुर पहुंच चुके हैं और ये ऐसा कुछ हाल है उधमपुर सिटी का। बादल यहाँ भी छाए हुए हैं और हम चाहते हैं कि बादल छाए रहें। यहाँ बारिश पड़ रही है, ऊपर कुछ और पड़े, बर्फ़ पड़े ऊपर। यहाँ से पत्नी टॉप लगभग कोई 40-50 किलोमीटर बचा हुआ है। तो चल रहे हैं आस्ता आस्ता, बने रहिए हमारे साथ। भाई हालत हो गया ख़राब, जाम लगा हुआ है यहाँ पे यार। उधमपुर में लगा है जाम, देखो कितनी देर में उड़ते हैं यहाँ पे। भाई उधमपुर का इलाका पार किया। ट्रैफिक जाम मैं बताता हूँ किसके लिए था। ट्रैफिक जाम इसलिए था क्योंकि श्रीनगर वाला रोड है बंद। हमको श्रीनगर जाना नहीं था तो हमको जाना दिया। हमने उनको बोला कि हमने जाना पत्नीटॉप, तो बोलते जाओ। क्योंकि जो चेन्नई नासिक टनल के आगे जो बनिहाल वाला इलाका है ना, शेर बीबी कुछ ऐसे करके इलाका है, वहाँ लैंडस्लाइड होता रहता है। अगर बारिश होगी ना तो वो सिंगल रोड हो जाता है, तो वो बंद हो जाता है। यहाँ इस साइड से जो श्रीनगर जा रही होगी वो यहाँ फंसी होगी, और श्रीनगर से जो यहाँ पे आ रही होगी वो काजीगुंड में फंसी होगी। जैसे कि हमने हमारे पिछले ब्लॉग में देखा है, 1-2 दिन हम भी फंसे थे काजीगुंड में, तो वही हिसाब किताब यहाँ पे वही है। तो चलो चलते हैं आगे हम। भाई पत्नीटॉप यहाँ से 20 किलोमीटर बचा। ये चेन्नई नेशनल टनल को रास्ता जा रहा है। यहाँ से आगे रास्ता बंद है, आम गाड़ियाँ नहीं जा रही हैं, आर्मी वाले जा रहे हैं। और बाकी जो व्हीकल हैं वो उनको यहीं पे आना अलाउड है, इसके अलावा कहीं नहीं। भाई पत्नीटॉप आते हैं आपको ये देखिएगा, एक एरोप्लेन टाइप कुछ है। खुल गया है, बंद है, अभी खुलना है मेरे ख्याल से। भाई गाड़ी कुछ ऐसी लोकेशन पे लगाई है और खाना खाने का वेट कर रहे हैं अभी हम। बारिश अच्छी खासी तेज़ पड़ रही है, वो की स्नोफॉल मिल जाए ऊपर। पीछे कुछ धूप आ गई थी पर अभी बारिश फिर से स्टार्ट है। दाल रोटी खाते हैं, भूख लगी है बहुत ज़्यादा, सुबह से कुछ खाया नहीं है। चलो देखते हैं। भाई पत्नीटॉप यहाँ से रह गया 4 किलोमीटर से ओनली। मौसम फ़िलहाल ख़राब ही है, स्नो का कुछ नामो निशान नहीं है। आस्ता आस्ता चलते हैं ऊपर, देखते हैं क्या माहौल है।
भाई पूरा मूवी वाला सीन फील आ रहा है यहाँ पे। देखो क्या रास्ते हैं पत्नीटॉप के। पत्नीटॉप में तो स्नो नहीं है इस टाइम, आज है 2 मार्च, स्नो नहीं है। क्या पता पड़ जाए, क्या पता नहीं पड़े, वेदर कंडीशन चेक करके आना, क्योंकि जिस हिसाब से हालात है ना स्नो पड़ने के पूरे चांस हैं। फिलहाल अभी हम जा रहे हैं नथाडॉप की तरफ, आगे से हमको लेना लेफ्ट नथाडॉप के लिए, तो बस अब नथाडॉप जाएंगे हम यहाँ से। नथाडॉप की हमने चढ़ाई स्टार्ट कर दी है, और जो सीन है ना यहाँ भी बना हुआ है तगड़ा ही सीन है। बारिश अंदर आ रही, तो मैं 2 मिनट में आपको बात दिखा देता हूँ जल्दी जल्दी। लेकर देगा ना भाई, यहाँ पे 40 रुपए का कुछ टोल बैरियर करता है, क्योंकि फॉरेस्ट वालों के अंडर है ये एरिया। तो अभी दिखाता हूँ आपको चीज़ भाई, ये है पत्नीटॉप डेवलपमेंट अथॉरिटी, 40 रुपीज़ ओपन 24 आवर्स। तो चलते हैं आगे, बारिश तेज़ हो गई है यहाँ पे, आस्ता आस्ता निकलते हैं भाई। अभी तक कोई स्नो की वो नहीं है, क्या पता ऊपर पड़ जाए, इसी आस में हम भी चल रहे हैं, ये हमारे आगे वाले भी चल रहे हैं। नहीं तो अगर पड़ी होती ना कल की, तो यहाँ पे सड़क के आसपास दिखना स्टार्ट हो जानी थी। चलते हैं आगे, निराश नहीं होंगे क्योंकि बड़ी बर्फ़ देखी है हमने, और ये भी मौसम कुछ कम नहीं है यार, इंजॉय करने वाला पूरा मौसम है ये वाला। तो आस्ता आस्ता चल रहे हैं आगे भाई। कैमरे का ISO थोड़ा ड्रॉप किया क्योंकि दिख नहीं रहा था बाहर कुछ भी। आप देखो कितनी धुंध है बाहर, कुछ भी विजिबिलिटी नहीं है। येलो लाइट ऑन कर, एक बार क्लिक करके, एक बार बस चल। सॉफ्ट हो गया थोड़ा, स्नो मिलने के चांस हैं अभी भी हमारे बरकरार। हल्की सी साइड, सड़क के साइड पे तो देख लिया हमने, वही काफ़ी है फिलहाल। वो क्या बोलते हैं, आशा की किरण के लिए। और आशा की किरण तो मिली है, बट पूरी आशा कहाँ मिलेगी ये हमको ऊपर जाके पता लगेगा। भाई लोगों कंग्रेचुलेशंस, स्नो दिखना स्टार्ट हो गई है हल्की फुल्की, और ज़्यादा थोड़ी सड़क के आसपास साइड पे। तो अब तो मतलब कि कंफर्म हो गया कि ऊपर तो मिलेगी थोड़ी बहुत, इससे ज़्यादा। अब कितनी ज़्यादा मिलेगी ये ऊपर ही बात है। भाई इतनी धुंध है ना कि आगे विजिबिलिटी कुछ नहीं है, और स्नो आप देखो कितनी ज़्यादा बढ़ चुकी है यहाँ पे। माहौल इंटेंस हो गया और रास्ते में आ चुकी है ब्लैक आइस। ये थार जा रही है हमारे आगे, और हम भी जा रहे हैं इसके पीछे पीछे। ये बर्फ है और क्या, बर्फ बर्फ काका, ध्यान से लाना। हल्के हल्के ला दो। इसमें हरीर में आती है क्या आपको? फील हो रहा है क्या कि 4x4 है पूरा और हो कि ए पाएगा ऐसी के ओवरटेक करने चक्कर में और चल।
भाई नथाड़ा पहुंच चुके हैं और नथाड़ा पे स्नो है अच्छी खासी पड़ी हुई। अब चलते हैं आगे, यही दुकान है, मैगी वाली शॉप है, यहाँ पे रुकते हैं और वेट करते हैं क्या होता, थोड़ी फ्रेश स्नोफॉल देखने को मिल जाए। ये तो पुरानी है थोड़ी बहुत, बाकी 360 चल रहा है अपना, 360 शॉट भी इंजॉय करो आप। रात की पड़ी है इधर, नहीं पड़ी। पता नहीं पिघल रही है, पिघल ही रही है भाई। मौसम है ना बहुत ही तगड़ा है, पूरा चांस है बर्फ़ पड़ने का, पर अभी पड़ नहीं रही है। हमारे आने के बाद क्या होता पड़ जाए। भाई नथाड़ा के टॉप पे हैं इस टाइम हम, गाड़ी की है पार्क, यहाँ कुछ स्नो स्टॉर्म जैसा आ रहा है, देखते हैं फिलहाल क्या बनता है। थोड़ी देर रुकेंगे यहाँ पे। ओहो पाँव फंस गया, ऐसा कुछ नजर आ रहा है। अभी क्लियर हुआ पहले बहुत ही तेज है, विंड ब्लास्ट आ रहा होगा क्या पड़ रही है, ऐसे छोटे छोटे दाने टाइप का पड़ रहा है कुछ। क्या हो गया आगे? कुछ ऐसा माहौल बन गया हमारे यहाँ पे नथाड़ा का। ये देखो बर्फ नहीं पड़ रही, ये कुछ ऐसे से पड़ रहे हैं बहुत। ये देखो ये देखो ये देखो, आवाज सुन रहे हो? चीजें बोल के खाता हूँ। बर्फ नहीं है, ऐसे छोटे छोटे से दाने बढ़ रहे हैं और बहुत ही लग रही है नीचे कारण। होप की स्नो भी बढ़ जाए जल्दी से, बहुत तेज हो रहा है ये देखिए। पूरी गाड़ी में छक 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 की आवाज़ सुन सकते हैं आप। थंडरिंग भी है, ये भी है, सब कुछ है। और हम यहाँ बैठे हुए हैं गाड़ी के अंदर, चाय पिए जस्ट अभी। फिलहाल अभी देखते हैं करना क्या। नहीं पड़ रही है बट जो ही पड़ रही है। यहाँ पे खड़ी है, अच्छी भी है।
देखते हैं, थोड़ा आगे चलते हैं, कपड़े गिल्ले हो गए। आगे चल रहे हैं हम थोड़ा से, देखते हैं आगे क्या सीन है। यहाँ तो भाई बुरी हालत, ठंड बहुत है। आ जाओ और आगे देखो, भाई देख सकते हो आप आगे रास्ता कितना डेंजरस हो चुका है। दे धक्का दे अपनी गाड़ी।